अरे अंकल मेरे को ये बड़ा वाला कलर दे दो। अभी पागल बच्चे 2 रुपए में बड़ा नहीं आता, छोटा पैकेट आता है दूध का। ये ले मिनी पैकेट। अरे बाप रे तू सब पैकेट। और अंकल ने आज मेरे को बहुत डांटा। मम्मी से इनकी शिकायत करूंगी, पिटा दूंगी इनको आज मैं। अरे मम्मा अंकल ने मेरे को डांटा और ये छोटा कलर का पैकेट दिया है, देखो तुम्हें। अरे वाह चुटकी बेटा ये तो बहुत ही मस्त कलर है। ऐसा कलर तो मैंने कभी देखा ही नहीं मेरे बचपन में। चलो आज इन कलर से पेंटिंग करती हूँ मेरी छोटी सी बुक में। अरे बच्चों अगर आपको मेरी पेंटिंग अच्छी लगी ना तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपना नाम बता देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।